من علم فيه وتعلم من أكرمه فهو مكرم وجزاء الحسنى إحسان طبتم يا أهل القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في سورة عبس فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمین یا رب العالمین. تیسویں پارے کی سورہ مبارکہ سورہ عبسہ, اس کی چند آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں, اور ان آیات میں قیامت کا ایک نقشہ آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ فائزہ جا اتساخہ, پس جب وہ کان پھوڑ دینے والی, بہرا کر دینے والی, یعنی وہ آواز جو اتنی سخت آواز ہوگی جس سے کان پھٹ جائیں گے, وہ آئے گی. اساخہ, قیامت کے جو مختلف نام ہیں ان میں سے ایک نام قرآن نے اس کا یہ بھی بیان کیا ہے. تو کیا ہوگا اس دن؟ یوم یفر المرء من اخیہ, اس دن آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا. یوم یفر المرء من اخیہ و امیہ و ابیہ, اپنی ماں اور اپنے باپ سے بھاگے گا, یعنی اپنے ماں باپ سے بھاگے گا. و صاحبتی ہی و بنی ہی, اور اپنی بیوی سے اور اپنے بیٹوں سے بھاگے گا. کیوں بھاگے گا؟ لکل امرئ منہم یوم اذن شأن یغنیہ, اس لیے کہ اسے اس دن ایسی فکر لاحق ہوگی جو اسے ان سب فکروں سے بے نیاز کر دے گی. جو اس دن اسے ٹینشن ہوگی, اس کے سامنے اس کا بھائی, اس کے ماں باپ, اس کی بیوی, اس کے بیٹے آئیں گے, لیکن ان سب کو وہ اوائڈ کرے گا کیونکہ اسے اس دن اپنی پڑی ہوگی. ان آیات میں مزید انشاءاللہ تعالی بات کرتے ہیں, اور یہ آیات میں نے آپ کے سامنے اس لیے یہاں پر تلاوت کی ہیں کہ ان آیات میں جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں اور جو ہمارا سبق چل رہا ہے, ہم نے کل بات ختم یہ کی یہاں پر کی تھی کہ مرکب اضافی میں جب مضاف الیہ کی جگہ پر واحد مذکر غائب کی ضمیر استعمال ہوتی ہے, یعنی اٹیچڈ ہو کی ضمیر, تو اس پر کبھی آپ دیکھتے ہیں الٹا پیش لکھا ہوا ملتا ہے آپ کو, کبھی کھڑی زیر لکھی ہوئی ملتی ہے, کبھی سیدھی زیر لکھی ہوئی ملتی ہے, اور کبھی وہ نارمل اپنی جو حرکت ہے پیش اس کے ساتھ آپ کو دکھائی دیتا ہے. تو ان آیات میں آپ کو یہ چیز انشاءاللہ تعالی نظر آئے گی, اور یہاں پر جو میں آپ کے سامنے الفاظ ادا کرتا ہوں, بورڈ پہ لکھے ہوئے الفاظ آپ کے سامنے آ جائیں تو اس میں آپ کو اتنی پریشانی نہیں ہوتی کیونکہ لفظ آپ کے سامنے لکھا ہوتا ہے, لیکن بولنے میں آپ کے لیے مجھے آہستہ اس لیے بولنا پڑتا ہے کہ آپ کم از کم سننے میں اس لفظ کو جو اچھی طرح سمجھ لیں کہ میں اس لفظ کو بول کیا رہا ہوں, یعنی اس کے ہجے آپ آسانی سے کر سکیں. تو میں یہ الفاظ آپ کے سامنے بورڈ پہ لکھتا ہوں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ پھر یہ جو ہمارا ٹاپک چل رہا ہے یہ مزید ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے لیے جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گا. واحد مذکر غائب کی ضمیر میں نے آپ کو بتائی تھی اٹیچڈ ہو کی ضمیر, یہ آپ کو الٹے پیش کے ساتھ بھی لکھی ملے گی, آپ کو کھڑی زیر کے ساتھ بھی لکھی ملے گی, آپ کو سیدھی زیر کے ساتھ بھی لکھی ملے گی, اور یہ آپ کو اپنی نارمل جو حرکت ہے پیش
सीधी पेश उसके साथ भी लिखी हुई मिलेगी। ऐसा क्यों है? अगर आपने कल गौर किया टेक्स्ट पर जाकर तो कुछ ना कुछ रिजल्ट शायद आपने निकाल लिया हो कि अच्छा इस वजह से जो है ये उल्टे पेश के साथ है, इस वजह से और इस पे सीधी जेर या सीधी पेश वो किस वजह से आती है, इस अटैच हू जमीर जो है इस पर उल्टी पेश कब आती है। इसका उसूल यह है कि अगर इस अटैच हू जमीर से पहले वाले हर्फ पर जबर हरकत आ जाए या पेश हरकत आ जाए तो इस अटैच हू जमीर को आप उल्टे पेश के साथ लिखते और पढ़ते। अभी आपको पता है तजवीद आप पढ़ रहे हैं कि सीधे पेश की हरकत को आपने किस तरह अदा करना है और उल्टे पेश वाली जो हरकत है उसको आपने किस तरह अदा करना है, आपको पता है कि इसे आप लंबा करके पढ़ेंगे, यानी ये हा पेश हू और ये हा उल्टा पेश हू, इसे आप लंबा करके। एग्जाम्पल्स भी साथ साथ आपको देता जाता हूं। मसलन हमने मुरक्कब इजाफी कंस्ट्रक्ट किया था उसकी किताब, तो किताबों का लफ्ज मुजाफ और उसके लिए हमने अटैच्ड हु की जमीर इस्तेमाल की, और अब वो अटैच्ड हु जब मैं इसके साथ लगाऊंगा तो ये अपने पीछे वाली हरकत जो है पेश उसकी वजह से उल्टे पेश के साथ लिखी और पढ़ी जाएगी, ये बन जाएगा किताबू हु, किताबू हु। दूसरी हरकत इसकी जबर है, किताबू हु किताब का लफ्ज जो है मुजाफ या आपका किसी वजह से हालत नसब में चला जाता है तो ये क्या बन जाएगा किताबा, और ये जो अटैच हु की जमीर है इसमें भी अब भी उल्टी पेश आएगी इसलिए कि से पहले जबर हरकत है, तो किताबू हु किताबा हु, और दोनों का तर्जुमा क्या है उसकी किताब, ठीक है। सिर्फ इराब चेंज हुआ है मुजाफ का, मुजाफिला का तो इराब चेंज होगा ही नहीं, मुजाफिला तो होता ही हमेशा हालत जर में है, तो मुजाफ इसके इराब से आपने पहचानना है ये किताबू रफा है किताबा नसब है, तो ये उल्टे पेश के लिखने की वजह अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने जो है वो आ चुकी है। अब इस अटैच हु की जमीर से पहले अगर जेर हरकत आ जाए, पेश जबर की बात होगी, तीन बुनियादी हरकतें पेश जबर और जेर, तो अब अगर इस अटैच्ड हु की जमीर से पहले जेर आ जाए तो इस हु पर आप खड़ी जेर लिखेंगे, पढ़ेंगे भी जहर, जब लिखेंगे तो फिर पढ़ेंगे भी वैसे, ये तो अंडरस्टूड है। अब किताब हु रफा किताब हु नसब, और जर में जब ये जाएगा तो क्या बन जाएगा, अब अटैच्ड हु जो है वो पीछे जेर होने की वजह से खड़ी जेर लिखा और पढ़ा जाए किताबी ही, तो किताबू हु किताबा हु किताबी ही। अब इन तीनों के माना एक ही है, बात समझ में आ गई, किताबा हु हालत नसब में और किताबी ही हालत जर में है। अब ये सिर्फ अटैच्ड हु की जमीर जो है यहां पर खड़ी जेर क्यों आई है, इसलिए इससे पहले जेर हरकत थी, यानी यहां पर ये उल्टा पेश और ये खड़ी जेर ये दोनों असल में अटैच्ड हु की मुख्तलिफ शक्लें, क्लियर हो गया। और मैं आपको बता चुका हूं कल भी मैंने आपको बताया था कि जब आप सऊदीया के जो प्रिंटेड मुसहफ हैं उनमें आप देख सिर्फ एक छोटा सा वाव डाल देते हैं वो उस उल्टे पेश को जाहिर करता है, इसी तरह जेर के साथ बड़ी ये वो डाल देते हैं जो खड़ी जेर को शो करता है, तो ये अपना अपना स्टाइल है, लेकिन चूंकि हमारे सामने तो वही आना है जो हमारे यहां मौजूद है तो उसमें आपको ये उल्टा पेश और खड़ी जेर वगैरह जो मिलेंगे। अब जो है आपकी अटैच जमीर उस पर सीधा जेर कब आएगा, तो इसका उसूल ये है कि इस अटैच हु जमीर से पहले अगर या साकिन आ जाए, उसूल तो हमारा ये बन रहा था कि पेश जबर जेर तीनों हरकत कवर होगी और एक बुनियादी अलामत है अलामत सुकून, तो अलामत सुकून आ जाती, लेकिन अलामत सुकून किस हर्फ पर आए, या पर आए,
यानी आपके हुरूफुल हिजा की तादाद कुल कितनी है? 28। 28 हुरूफ में से सिर्फ या को हमने लिया। अगर या साकिन होकर आए, बाकी हुरूफ की बात नहीं कर रहा मैं, सिर्फ या हर जो है ये साकिन होकर आए, तो इस अटैच हु जमीर को अटैच हाजिर ही सीधे जेर के साथ पढ़ेंगे। मसलन इसकी बहुत सादा सी एग्जांपल, आप जब सूरतुल बकरा शुरू करते हैं तो अलिफ लाम मीम जालिकल किताबु ला रईबा, अब वहां पर आप देखें आपको मिलेंगे अल्फाज फी और साथ जमीर अटैच्ड हु की वो सीधी जेर के साथ आपको लिखी हुई ला रईबा फी ही, इसमें किसी किस्म का शक नहीं है। तो ये साकिन के साथ सीधी जेर के तौर पे आ रहा है। अच्छा, अब इस पे सीधी पेश कब आती है? तो अब जो हमारे पास सूरतें बची हैं उनमें देख लें, एक सूरत ये बची है कि आपके पास अटैच हु जमीर से पहले या के अलावा कोई भी साकिन हर्फ आ जाए, या के अलावा कोई भी साकिन हर्फ आ जाए, या हमारा ठीक हो गया ना, और बाकी जो 27 हरूफ हैं वो आ जाएं, और उन 27 हरूफ में आपको पता है कि अलिफ भी शामिल है, अलिफ भी शामिल है ना, तो वो अलिफ भी आ जाए, उसको अलग से लिख लें ताकि आपको क्लियर हो जाए, कंफ्यूज ना करे, या के अलावा कोई साकिन हर्फ आ जाए या अलिफ आ जाए, इस अटैच्ड हु जमीर पर सीधा पेश आता है। बस आप कहते हैं हजरत अन हु, अन और इसके साथ जो अटैच हु की जमीर है वो लिखी जाएगी, लेकिन पीछे साकिन हर्फ है या साकिन नहीं है, अगर या साकिन होता तो इसमें जेर आती, लेकिन या साकिन नहीं है, अदर देन या है, इसलिए हम इस पर सीधी पेश जो है लगा रहे हैं अन हु। इसमें और भी एग्जांपल्स हैं, अलिफ की एग्जांपल है तो आप किताबानी, दो किताबें, किताबानी लफ्ज को मैं मुजाफ बनाकर इस्तेमाल करना चाहता हूं, तो मुजाफ बनाकर जब मैं इसे इस्तेमाल करूंगा तो दो इस पे कवायद जो है वो लागू होंगे, क्या क्या? पहला ये कि इस पे अलिफ लाम दाखिल नहीं होगा, और दूसरा इसका इराब हल्का होगा। मुसन्ना लफ्ज है, मुसन्ना लफ्ज का इराब कैसे हल्का होता है? नून ड्रॉप हो जाता है, तो नून ड्रॉप हो गया, ये अब आपका मुजाफ तैयार हो गया। अब मैं कहना चाहता हूं उसकी दो किताबें, ठीक है ना, उसकी दो किताबें यानी जैद की दो किताबें अगर कंस्ट्रक्शन होती तो आप कहते किताब आ जैदिन, अब जैद की जगह मैं जमीन इस्तेमाल करना चाह रहा हूं तो किताब आ हु लिखना है मैंने, अब इस हु पर क्या हरकत है? अलिफ, लिहाजा इसकी नॉर्मल जो हरकत है पेश वो आपके सामने आएगी, किताब आ हु उसकी दोनों किताबें। दोहरा देता हूं एक दफा मुख्तसरन कि अटैच हु की जमीर है आपकी वाहिद मुज़क्कर गायब की जमीर, यह आपको मुसफ में कभी उल्टे पेश के साथ, कभी खड़ी जेर के साथ, कभी सीधी जेर के साथ, और कभी सीधे या नॉर्मल पेश के साथ जो है नजर आएगी। उसूल यह है कि इस अटैच हु जमीर से पहले जबर या पेश हो तो आप इसको उल्टे पेश के साथ लिखेंगे और पढ़ेंगे, अगर इस अटैच हु की जमीर से पहले जेर आ जाए तो आप इस खड़ी जेर लिखेंगे और लिखी हुई देखेंगे और पढ़ेंगे भी, इस अटैच हु जमीर से पहले या साकिन आ जाए तो उस पर सीधी जेर आती है, और अगर इस अटैच हु जमीर से पहले या के अलावा कोई साकिन हर्फ हो या अलिफ हो तो आप इसको सीधे पेश के साथ पढ़ेंगे। और एक उसूल मैं आपको पहले बता चुका हूं कि ये खड़ी जेर ये अगर आगे मिलाकर किसी लफ्ज के साथ पढ़े जा रहे हो तो ये सीधे हो जाते हैं, ठीक है, यानी उल्टी पेश है, अगर इसको आप आगे मिलाकर पढ़ रहे हैं तो उस पेश को फिर आप सीधा करके लिखेंगे और पढ़ेंगे। एग्जाम्पल जो मैंने आपको दिए हैं कुरान मजीद से आयात की सूरत में, उन
एग्जाम्पल्स को समझने के लिए कुछ अल्फाज वोकैबुलरी में हमें इजाफा करना। पांच अल्फाज मैं आपके सामने लिख रहा हूं, इनके माना आपको पता है। अबुन, अबुन किसे कहते हैं जी? बाप को। अखुन, भाई। हमुन, सुसर। फमुन, मुंह। ठीक है, अबुन, अखुन, हमुन और फमुन, मुंह, माउथ। माउथ नो, चेहरा नहीं। चेहरा तो आपका बजहुन है ना, चेहरा और मुंह में फर्क है। और एक लफ्ज आपको मिलेगा जू, ये इसको मैं ओरिजिनली लिख रहा हूं क्योंकि आप इसी लफ्ज से वाकिफ हैं। ये पांच अस्मा, ठीक है, जू के माना वाला, ठीक है। अच्छा जी, अब अबुन ये मैंने हालत रफा में लिखा है, इसकी हालत नसब क्या होगी? अबन। हालत जर क्या होगी? अबिन। क्लियर। अखुन, अखन, अखिन। हमुन, हमन, हमिन। फमुन, फमन, फमिन। क्लियर हो गया ना? अच्छा, अब चार तक ही रखें इसको। अब ये जो अस्मा हैं आपके, अबुन, अखुन, हमुन और फमुन, इनकी तीनों इराबी हालतें आपके सामने आ गई, लेकिन जब ये चार अस्मा, पांचवें को अभी मैं अलग रख रहा हूं, जब ये चार अस्मा आपको मुजाफ की सूरत में मिलेंगे, जब ये चार अस्मा आपको मुजाफ की सूरत में नजर आएंगे, तो इनका इराब एक मुख्तलिफ तरीके से शो किया जाएगा। ये चार अस्मा जो हैं, अबुन, अखुन, हमुन और फमुन, ये जब आप मुरक्कब इजाफी में मुजाफ के तौर पर इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, तो अब आप इन अस्मा को ऐसे इस्तेमाल नहीं करेंगे, बल्कि मुजाफ की सूरत में अबुन को आप हालत रफा में इस्तेमाल करेंगे, अबू। कब करेंगे? जब आप मुजाफ बनाकर ला रहे हैं। जोर मैं इस बात पे दे रहा हूं। वैसे अबुन, अबन, अबिन, ठीक है, हालत में अबुन, लेकिन जब अबुन मुजाफ बनकर आएगा तो उसे आप अबुन नहीं लिखेंगे बल्कि अबू, और हालत नसब में इसे लिखेंगे अबा, और हालत जर में लिखेंगे अबी। अबू, अबा, अबी। अबुन लफ्ज जब मुजाफ होकर आएगा तो हालत रफा में उसे अबू, हालत नसब में अबा, हालत जर में अबी। क्लियर। अखुन जब मुजाफ होकर आएगा तो हालत रफा में आप इसे लिखेंगे अखू, हालत नसब में अखा, और हालत जर में अखी। अखू, अखा, अखी। ठीक हो गया। इसे क्या बन जाएगा जी? ये हमू, हमा, हमी। ठीक हो गया। अब फमून लफ्ज है, इसको जरा अलग से, वैसे तो अगर इस पैटर्न पे हम देखें तो बनना चाहिए हमारा फमू, फमा, फमी, ठीक, लेकिन अरब इसको ऐसे भी नहीं इस्तेमाल करता, इसको डिफरेंट तरीके से इस्तेमाल करता है। फमून को हालत रफ कर आ रहा होगा तो उसे लिखेगा फू, फू, और नसब में उसे लिखेगा फा, और जर में लिखेगा फी, फू, फा, फी। अब ये फू, फा, फी अगर आपको समझ में आ गया, तो जो पांचवा हमने लिखा था अलग से, जिसपे हमने बात नहीं की थी, वो आपके सामने पिक्चर आ गई कि ये जो जू का लफ्ज है ये हालत रफा में इस्तेमाल होगा, यानी जू तो साफ होके ही आता है ना, बाकी तो चले आपको फिर भी मिल जाएंगे बगैर
इजाफत के, लेकिन जू आपको हमेशा मुजाफ होकर मिलेगा, लिहाजा हालत हालत नसब में जा, हालत जर में जी, जू जा जी। छह अल्फाज आमतौर पे आते हैं, ठीक है, उन छह को असमाए सिता कहते हैं वो, लेकिन छह में से छठा इस्म है वो क्योंकि इनसे बिल्कुल ही बाहर चला जाता है, इसलिए फिर इन पांच अल्फाज को असमाउल खमसा जो है ग्रामर की किताबों में पेश किया जाता है। तो ये अबू अबा अबी अखू अखा अखी अबू जा जी, ये तीन अल्फाज इन पे आपने फोकस करना है, अबू अबा अबी अखू अखा अखी जू जा जी। और ये हमुन और फमुन का लफ्ज है, ये अपने पास लिख कर रख लें, अगर कभी जरूरत पड़ी तो आप अपने लिखे हुए में से इनको देखकर इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ जी, मैं कंस्ट्रक्शन आपके सामने रख रहा हूं, मैं कह रहा हूं जैद का भाई, क्या अरबी होगी इसकी जी, जैद का भाई के लिए अखुन का लफ्ज है, कैबरी में आपके सामने लिख दूं ताकि बात बिल्कुल क्लियर हो जाए, अखुन, और जैद के लिए जैदुन लफ्ज है। कि मेरा अखुन लफ्ज मुजाफ बनकर आ रहा है तो मैं इसे मुजाफ के तौर पे जब लिखूंगा तो ऐसे नहीं लिखूंगा, बल्कि किस तरह लिखूंगा मुजाफ साहब, अखू, मुजाफ के तौर पे से मैं लिखूंगा अखू जो है वो हालत जर में होगा और ये बन जाएगा अखू जैदिन, जैद का भाई। अब मैं जैद की जगह पे जमीर इस्तेमाल करना चाह रहा हूं, यानी उसका भाई, तो इसकी अरबी क्या होगी, अखू हु, अखू और अटैच्ड हु। अब अटैच्ड हु पर क्या हरकत आनी चाहिए, पेश, सीधी पेश आएगी ना, इसलिए कि साकिन है पहला हर्फ लेकिन अदर देन या साकिन, इसलिए आप इस पे सीधी पेश लिखेंगे अखू उसका भाई, ठीक हो गया। अच्छा, अब मैं कहूं जैद की मां, मां की अरबी आपको आती है उम्मुन, ठीक है, उम्मुन का लफ्ज वैसे ही इस्तेमाल होगा, उम्मुन उन पांच अल्फाज में शामिल नहीं था, तो वो क्या कंस्ट्रक्शन बन जाएगी, उम्मु जैदिन, उम्मु जैदिन बन गई ना। और अगर मैं कहूं उसकी मां तो वो कंस्ट्रक्शन क्या बनेगी, उम्मु हु, उम्मु। आप बताएं इस अटैच हु पर क्या लगेगा, उल्टा पेश, क्यों, इसलिए कि पीछे पेश आ गया, तो अखू हु उम्मु हु। जैद का बाप अबू जैदिन, अबू जैदिन, उसका बाप अबू हु। हां जी, कौन सा पेश, सीधा पेश, अबू हु, क्लियर। अच्छा, उसके बाद नीचे आता हूं, उसकी बीवी, साहिबुन, अरबी जुबान में लफ्ज इस्तेमाल होता है साथी के लिए, साहिब, ठीक है, साहिब साथी, और साहिब की मोनस क्या होगी, साहिबतुन, यानी मोनस साथी, और मोनस साथी इस्लाम में मोनस साथी किसे कहते हैं, बीवी को, यानी इस्लाम में तो मोनस साथी बीवी के अलावा तो कोई अलाउड नहीं है ना, तो इसलिए वहां पर साथी अगर मोनस होगी तो उसे मुराद बीवी ही होगी अभी सर, ठीक है। तो उसकी साथी यानी उसकी जीवन साथी साहिबातु, उल्टा पेश सीधी पेश, उल्टा पेश, साहिबतु हु उसकी बीवी, बहुत कुछ आ सकता है, मैंने आपको आयात सुनाई है तो मैं वो अल्फाज इस्तेमाल करूंगा, आ सकता है, आ सकता है, अरेबिक वर्ड है, जौज जौजा अरेबिक वर्ड है, साहिबतु हु उसकी बीवी। जैद के बेटे,
زید کے بیٹے, بیٹے جمع کا لفظ ہے, بیٹے ابنن ایک بیٹا اور بنونا اس کی جمع بنونا, بنونا جو ہے جمع سالے مذکر ہے, جمع سالے مذکر کا لفظ جب مضاف ہو کر استعمال ہوتا ہے نون ڈراپ ہو جاتا ہے, ایسے ہی ہے نا, نون ڈراپ ہو گیا اور زیدن اور زید کی جگہ ضمیر استعمال ہوگی تو کیا بن جائے گا, بنو ہو اس کے بیٹے, اخوہ اس کا بھائی, امہ اس کی ماں, ابوہ اس کا باپ, صاحبتہ اس کی بیوی, بنوہ اس کے بیٹے. اچھا اب یہ اخوہ حالت رفع میں ہے نا, اس کو اگر میں حالت نصب میں رکھوں تو کیا بن جائے گا جی, اخو کی حالت نصب کیا ہے, اخا, اس ہو پر اب کیا آئے گا, وہ جو چار چیزیں آپ کے سامنے لکھی ہیں انہیں کنسلٹ کریں, اس پہ دیکھ کے بتائیں کیا آئے گا, اگر آپ کو نارمل پیش آئے گا, نارمل پیش کیوں آئے گا, اس لیے کہ الف آئے تو بھی نارمل پیش آتا ہے, اخا ہو اس کا بھائی. اچھا امو ہو حالت نصب میں کروں تو کیا بن جائے گا, اما ہو, اب کیا لگاؤں, الٹا پیش, کیوں, اس لیے کہ پیچھے زبر آ گیا, اما ہو, ابو ہو, ابو کیا حالت نصب کیا ہے, اور ہو بالکل الف ہے تو پیچھے الف ہو پیچھے تو ہا پر جو ہے سیدھا پیش ہی آتا ہے. ہاں جی صاحبتہ رفع میں ہے نصب میں جائے گا تو کیا بن جائے گا, صاحبتہ الٹا پیش کے پیش یا زبر ہو پیچھے تو الٹا پیش ہی آتا ہے. جی بنونا, بنونا تھا نا حالت رفع, بنونا کی حالت نصب کیا ہوگی, بنینا, بنونا کی حالت نصب کیا ہوگی, بنینا. مسلمونا کی حالت نصب کیا, مسلمینا. کافرونا, کافرینا. ٹھیک ہے تو بنونا بنینا سمپل. اب بنینا کا نون ہٹے گا تو پیچھے کیا, ہاں جی بنینا اور اٹیچ ہو لگے گی تو پتہ ہے اس میں کیا آئے گا, پیچھے یا ساکن ہے سیدھی زیر آئے گی بنی. اب اخوہ اور اخاہ کے معنی میں کوئی فرق ہے, کوئی فرق نہیں ہے, صرف اعراب چینج ہوا ہے. اخوہ کا معنی اس کا بھائی اور اخاہ کا معنی بھی اس کا بھائی. اس طرح امہ اور امہ ایک ہی معنی ہے, ابوہ اور اباہ ایک ہی معنی ہے, صاحبتہ صاحبتہ ایک ہی معنی ہے, بنوہ اور بنی ہی ایک ہی معنی ہے. اب دیکھیں الفاظ آپ کے سامنے مختلف ہو گئے لیکن معنی ایک ہی ہے. یہ ساری چیزیں ہمیں سمجھ اور حالت جر کیا ہوگی اس کی, اخی. اب یہ دیکھیں اخی آ گیا, اس کے ساتھ اٹیچ ہی لگا تو اٹیچ ہو لگا تو سیدھی ابھی کر کے ہٹے ہیں اخی ہی. تو اخوہ اخاہ اخی ہی, امہ امہ امی کھڑی امی ہی, ابوہ اباہ ابی ہی, صاحبتہ صاحبتہ صاحبتی ہی, پیچھے زیر تھی تو کھڑی زیر آ گئی, بنوہ بنی ہی بنی ہی, اور مسلمینا مسلمینا نصب اور جر ایک ہی آتی ہے. ٹھیک ہے اب اخوہ اخاہ اور اخی ہی تینوں معنی میں کوئی فرق ہے, کوئی فرق نہیں ہے. اب ان میں سے دیکھیں میں نے جو آیات آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں جو الفاظ استعمال ہوئے ہیں آپ غور کیجئے گا, اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ فائزہ جا اتساخہ, جب وہ کان پھوڑ دینے والی یعنی قیامت آئے گی
तो यौमा यफिरुल मरउ मिन अखीही, तो उस दिन आदमी अपने भाई से भागेगा। व उम्मी ही व अभी ही, अपने मां बाप से भागेगा। उसके किसके, उसके किसके, अपने। उर्दू मुहावरे की जरूरत है ना, आप आपके कलम से क्यों लिख रहे हैं? मैं ऐसे कहूंगा, कहता हूं मैं क्या कहूंगा, आप अपने कलम से क्यों लिख रहे हैं? ठीक है, मैं मेरे कलम से लिख रहा हूं, मैं अपने कलम से लिख रहा हूं, वो उसके कलम से लिख रहा है, वो अपने कलम से लिख रहा है। भागेगा अपने भाई से, अपने मां बाप से, अपनी बीवी से, व साहिबती ही, अपनी बीवी से, व बनी ही, और अपने बेटों से। तो अल्फाज बिल्कुल आपके सामने आ गए, और आगे वजह भी बयान कर दी क्यों भागेगा। लिकुल इम्रिम मिनहुम यौमा इज़िन शअनु युग्नी ही, इसलिए कि इंसान उस दिन ऐसी फिक्र में मुब्तला होगा जो उसे इन तमाम फिक्रों से बेनियाज या बेफिक्र कर देगी। बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं कुरान मजीद के, और कुरान मजीद पर गौर करने वालों ने बड़ा खूबसूरत इसका जो है वह तरतीब, जिस तरतीब से इनको बयान किया गया, इस पर बात की है कि देखिए जो रिश्ते अल्लाह ताला ने जिस तरतीब से बयान किए हैं, सबसे पहले भाई को जिक्र किया, फिर उसके बाद माँ बाप को जिक्र किया, फिर बीवी को जिक्र किया, और फिर बेटों को जिक्र किया। ये वो रिश्ते हैं कि इंसान इस दुनिया की जिंदगी में जिक्र चूंकि हो रहा है ना टेंशन का, कि जब इंसान इसलिए भागेगा उस दिन उसे इतनी टेंशन होगी कि वो इन सब से बेफिक्र हो जाएगा। इंसान को दुनिया की जिंदगी में जब भी कोई टेंशन लाहक होती है तो वो कुर्बानी देता है, किसी ना किसी को छोड़ता है, ऐसी है ना। अब ये देखें, भाई का पहले जिक्र इसलिए किया कि इंसान को इस दुनिया की जिंदगी में जब भी कोई मामूली सी टेंशन होती है तो इंसान अपने भाई को बड़ी आसानी से छोड़ देता है, बहुत जल्दी छोड़ देता है। जरा सी टेंशन क्या हुई, कारोबार में कोई टेंशन हुई तो भाई भाई से अलग हो गया फौरी तौर पे, यानी एक मिनट नहीं लगता है, इंसान कहता है ठीक है भाई तुम्हारा अपना काम है मेरा अपना काम, और वो शख्स यानी वो मां जाया जिसे हम कहते हैं उसे इंसान छोड़ने में एक सेकंड नहीं लगाता, इसलिए कि टेंशन उसके सामने आती है तो वो फैसला करता है उस टेंशन से बचने का। लेकिन वो इंसान, वो लोग जिन्हें हम शरीफुल नफ्स लोग कहते हैं, वो अपने मां बाप को इतनी जल्दी नहीं छोड़ते, लेकिन जब टेंशन बढ़ती है या होती है तो बहुत से बदनसीब लोग ऐसे भी हैं इस दुनिया में जो अपने माँ बाप को भी छोड़ देते हैं, और वो टेंशन जो है वो आगे आ रही है, यानी टेंशन बढ़ी तो इंसान ने अपने माँ बाप को छोड़ दिया, कुर्बानी दे दी ना। अच्छा, अब इंसान आम तौर पे दुनिया में ये नजर नहीं आता कि इंसान जितनी भी टेंशन हो जाए इस रिश्ते को नहीं छोड़ता आमतौर पर, लेकिन अगर टेंशन मजीद बढ़ जाए तो ऐसी एग्जाम्पल्स भी मिलती हैं कि इंसान इसको भी छोड़ देता है, आमतौर पे नजर नहीं आता। तो बड़े खूबसूरत देखें अल्फाज हैं, मैं कहता हूं कि ये मां बाप जिनके लिए इंसान इस दुनिया में नौकरी तक छोड़ देता है, उन्हें अगर हॉस्पिटल लेके जाना हो तो छुट्टी ना मिल रही हो तो नौकरी छोड़ देगा कि भाड़ में की नौकरी, मेरे माँ बाप बीमार है मैंने उन्हें अटेंड करना है। लेकिन टेंशन से बचने के लिए वो इन्हें छोड़ देता है। तो अजीब रिश्ते अल्लाह ताला ने बनाए हैं कि ये वो रिश्ता है माँ बाप का कि जिन्हें इंसान ना चाहते हुए भी छोड़ देता है, चाहता नहीं छोड़ना लेकिन छोड़ देता है। और ये अजीब रिश्ता है कि अगर इंसान इसे चाहे भी तो नहीं छोड़ सकता, इन्हें छोड़ना चाहता है लेकिन छोड़ नहीं सकता। लेकिन बात वही मैं कर रहा हूं कि अगर ऐसी टेंशन उस पर आ जाए कि उसे इसे भी छोड़ना पड़ जाए, इसे भी छोड़ देगा लेकिन इन्हें कभी नहीं छोड़ेगा। क्यों अभी साहब, बेटा
यानी इसके लिए वो आप देखें कोर्ट में भी जाएगा, इसे नहीं छोड़ेगा। अब ये तमाम रिश्तों का जिक्र करके अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि जब वो आएगी ना क़यामत, तो उस दिन जो इंसान को टेंशन होगी, यानी वो इन तमाम टेंशन से बढ़कर टेंशन होगी। लिहाजा यौम यफिरुल मरउ मिन अखीही व उम्मीही व अबीही व साहिबतीही व बनीही लिकुल इमरे मिनहुम यौमा इज़िन शानुई युगनी ही। इसलिए कि इंसान को उस दिन ऐसी टेंशन होगी जो उसे इन सबसे बेफिक्र कर देगी, बेनियाज कर देगी। तो बहाल यही कुरान मजीद की हिदायत है जिस पे हम अक्सर बात करते हैं कि अल्लाह ताला ने जो इरशाद फरमाया कि वलकद यस्सरनल कुरान लिज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, कि हमने कुरान को नसीहत हासिल करने के लिए आसान कर दिया। तो अब ये कुरान मजीद की नसीहत है, यानी इसमें देखिए कोई लंबी चौड़ी तफसीर की आपको ज़रूरत नहीं है कि इसके लिए आप बड़ी बड़ी तफासीर जो हैं वो कंसल्ट करते फिरें कि जी फलां तफसीर में इसके बारे में क्या लिखा हुआ है, कौन लोग हैं, क्या होगा। सिंपल सी बात है, अपने आप को उस जगह पर रख कर देखें, और आपको अगर इतनी अरबी आती है, कितनी मरतबा आपने तीसों पारा पढ़ा होगा, बहुत दफा पढ़ा है, सबने पढ़ा है, कितनी मरतबा कुरान मजीद जो है ख़त्म किया है, और इस सूरह मुबारका से इस मकाम से आप होके गुजरे, बहुत दफा होके गुजरे लेकिन ऐसे ही गुजर गए। यानी वो जो बात हमने की थी ना कि लकद अनज़लना इलैकुम किताबन फीही ज़िक्रुकुम, हमने तुम्हारी तरफ एक ऐसी किताब नाजिल की है जिसमें तुम्हारा जिक्र है, तो अफला ताकिलून, तुम अकल नहीं करते, तो अकल कैसे करें हम, हमें वो समझ आएगा तो हम अकल करेंगे ना। यानी हमारा ही जिक्र है और हम उस मुकाम से ऐसे पढ़ कर गुजर जाते हैं, सवाब मिलेगा जरूर इंशाल्लाह ताला। अल्लाह के रसूल ने फरमा दिया कि एक हर्फ पढ़ने से 10 नेकियां मिलती हैं, तो सवाब अपनी जगह, लेकिन कुरान मजीद का असल मकसद ज़हन में रखिएगा, वो हिदायत हासिल करना है। ये उसके आप कह लें कि इजाफी फवायद हैं, बरकत है, उससे अजर मिलता है, रहमत ही रहमत है, लेकिन असल मकसद जिस मकसद के लिए अल्लाह ने कुरान मजीद को नाजिल फरमाया है वो उससे हिदायत हासिल करना है। और कुरान मजीद की हिदायत ज़हन में रखिएगा कि बिल्कुल उसकी आपको तिलावत में मिलेगी। अगर आपको इतनी अरबी आती है कि आप उसे पढ़ते हुए इन अल्फाज को समझें, उसका तर्जुमा सिर्फ आपको आता हो, तो इंशाल्लाह ताला कुरान मजीद की हिदायत से आप ज़रूर जो है वो फ़ायदा उठाएंगे इंशाल्लाह ताला। तो ये लफ्ज़ आपके सामने आया। एक लफ्ज़ और इस आयत में इस्तेमाल हुआ है, चूँकि आज मज़ीद नया टॉपिक तो हम नहीं शुरू कर सकेंगे, तो ये जो आयत मैंने आपके सामने बल्कि आयात तिलावत की, उसमें एक लफ्ज़ आया था ली कुल इमरे इन, उस लफ्ज़ पर मैं बात करना चाहूँगा आपके साथ। अरबी ज़ुबान में इमरुन ये लफ्ज जो है मर्द के लिए इस्तेमाल होता है, इमरुन, ठीक हो गया। इमरुन की अरसलान साहब हालत नसब क्या बनेगी, इसकी हालत नसब है जी इमरुन। अलिफ डालूं एंड पे, डालूं या ना डालूं ये बताएं, नहीं डलेगा। मुनसरफ इसम जब हालत नसब में इस्तेमाल होता है तो दो जबर के साथ एक अलिफ आता है, ये कायदा है, ऐसे ही है ना, किताबुन किताबन। अब मुझे बताएं उस कायदे के दो एक्सेप्शन पढ़े थे आपने, गोल था इसम के आखिर पे आ जाए तो एंड पे अलिफ नहीं आता, जन्नतुन जन्नतन अलिफ नहीं आएगा। दूसरा एक्सेप्शन क्या बताया था, एंड पे हमजा आ जाए और हमजा से पहले आए तो नहीं आता, लेकिन यहां पर हमजा आ रहा है एंड पे, लेकिन हमजा से पहले अलिफ है नहीं है, लिहाजा कायदे के मुताबिक अलिफ आएगा इमरुअन, ठीक है। हालत जर क्या बने, इमरुअन नसब इमरुअन रफा। अच्छा, ये तो हमने कायदे के मुताबिक तीन अल्फाज बनाए ना, रफा नसब जर में, लेकिन ये लफ्ज़ बड़ा एक अजीब लफ्ज़ है कि अरब लफ्ज़ को तीनों हालतों में ऐसे इस्तेमाल नहीं करता। इमरू उन हालत रफा बिल्कुल ठीक है, क्योंकि हालत रफा में ऐसे मिलता है, नसब में नहीं मिलता। ये जो पेश है ये भी जबर के साथ चेंज हो जाती है, इमरान, और हालत जर में ये जो पेश है
ये जेर के साथ चेंज हो जाती है इमरी इन। तो यानी आम जो इस्म होता है उसकी सिर्फ आखिरी हर्फ की हरकत चेंज होती है ना, लेकिन इस इमरू उन लफ्ज जो है इसकी इसके आखिरी दो हरूफ की हरकत चेंज करता है। इमरू उन इमरा अन इमरी इन। तो अब जो कंस्ट्रक्शन आपके सामने आई है, हर मर्द मैं कहना चाहता हूं, अब उसको कल वाले सबक को साथ जोड़ें, हर चीज की अरबी क्या थी? कुल्लू शई इन, ऐसे था ना, हर किताब कुल्लू किताबिन, हर मुसलमान कुल्लू मुस्लिमिन, आदमी क्या होगी? कुल्लू मुजाफ बनकर आएगा, तो जाहिर बात है उसके बाद मुजाफिले आएगा, और मुजाफिले जो है वो कुल्लू इम री इन, ऐसे होगा ना। अब एक पॉइंट आपको और मैं बताने लगा हूं, क्योंकि लफ्ज ये खास था, आज काफी टेक्निकल बातें होगी हमारी, कि ये जो इमरू उन लफ्ज है इसका हमजा, शुरू में हमजा आ रहा है ना, इमरू उन लफ्ज का हमजा हमजातुल वसल होता है। हमजातुल वसल किसे कहते हैं? वो हमजा जिसे जब आप पीछे से मिलाकर पढ़ रहे होते हैं तो वो हमजा अलिफ की सूरत में लिखा रह जाता है, में नहीं आता। तो इसको कैसे पढ़ेंगे? कुल्लुम री इन, ठीक हो गया। अच्छा, अब कुल्लू का लफ्ज अगर किसी वजह से हल्फ में चला जाए तो क्या बनेगा? कुल्ली कुल्लिम री इन। तो अब देखें आप अल्फाज जरा गौर कीजिएगा, यौमा यफिरुल मरउ मिन अखीही व उम्मीही व अबीही व साहिबतीही व बनीही, ठीक है। लिकुल इन मिन हुम यौम इजिन शानुई युहनी ही, इसलिए कि हर आदमी को उस दिन ऐसी फिक्र लाहक होगी जो उसे इन सबसे बेनियाज कर देगी। अब हमजा अपनी पर अलग से इसकी किताबत के कवायद है, उसमें ना मैं आपको उलझाना चाहूंगा, सिर्फ बता रहा हूं कि आपको हमजा बड़ा डेलिकेट लेटर है। ये हमजा जो है ये कभी भी आपको हैंग होता हुआ नजर नहीं आएगा, ये कुर्सी चाहता है, बैठना चाहता है, और इसकी तीन कुर्सियां इस्तेमाल होती हैं। कभी इसको वाव की कुर्सी दे दी, कभी इसको या की कुर्सी दे दी जाती है, और कभी इसको अलिफ की कुर्सी दे दी जाती है। तीन कुर्सियां डिमांड करता है, और ये कुर्सी जो है आमतौर पर इससे पीछे वाली जो हरकत होती है उसके मुताबिक दी जाती है। अब यहां पर इस हमजा से पहले जेर हरकत है, लिहाजा मुसफ में देखिएगा जाके, बातें इसलिए बता रहा हूं, आगे मुसफ खोलें आप, वो जो मैंने आपको आयात बता दी है सूरह अबसा तीसवें पारे की सूरत है, आप तीसवां पारा खोलें, उसमें जितनी भी सूरतें चले एग्जैक्ट नहीं बताऊंगा सूरह नंबर, कम से कम इस बहाने आप सूरत तक तो पहुंचेंगे। वहां पर आप देखिएगा जो कुल लिमरी इन आपको लफ्ज लिखा हुआ मिलेगा वो ऐसे लिखा हुआ मिलेगा कि हमजा या लिखा हुआ मिलेगा, और हमजा जो है उसकी कुर्सी के तौर पर या लिखा होगा, और वो दो जेर जो है वो आपको या तो यहां लिखी मिलेंगी लिखी मिलेंगी, ये आप बताएंगे। तो यहां पर या की कोई हैसियत नहीं है, ये या जो है सिर्फ है। इस हमजा की कुर्सी के तौर पे इस्तेमाल हुआ है। तो ये सारी किताबत की बातें हैं, बहुत कुछ है, बहुत कुछ है सीखने के लिए, लेकिन हम अपने आप को सिर्फ इस वक्त अरबी ग्रामर तक ही महदूद रख रहे हैं। लेकिन चूंकि आयात ऐसी सिलेक्ट हुई थी आज, और उसके हवाले से ये अखुन और अबुन, ये दो अल्फाज आप देखें, सूरह यूसुफ आप पढ़ना शुरू करें उसमें आपको यही दो अल्फाज मिलेंगे, क्योंकि उसमें जिक्र किसका है? याकूब अलैहिस्सलाम बाप का, और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों का। तो बार बार आपको जो है वो ये उनके भाई ने कहा, उनके बाप ने कहा, तो उसका बाप उसके भाई, इस तरह का तस्करा मिलेगा। तो आपको ये कंस्ट्रक्शन जो है वो लाजमी मिलेंगे इंशाल्लाह ताला कल जो है अपने नए टॉपिक की तरफ। नए टॉपिक से मुराद है मुरक्कब इज़ाफ़ी, हमारा चल रहा है अभी इंशाल्लाह, उसे मज़ीद चीज़ें जो हम सीखेंगे। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व तूबु इलैक। मन अल्लम फीही व तअल्लम मन अकरमहू
فهو مكرم وجزاء الحسنى إحسان طبتم يا أهل القرآن.